आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल की ओर से समस्त शहरवासियों को रामनवमी की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। आगे बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। सबसे पहले हेडलाइन। माता मंदिर बजरंगगढ़ चौराहे पर अष्टमी के उपलक्ष्य में जागरण का आयोजन किया गया, जिसमें मशहूर भजन गायकारों ने अपनी प्रस्तुतियां देकर माता को रिझाया। में अष्टमी के दिन भव्य रात्रि जागरण का आयोजन किया जाता है। जागरण में दिल्ली से आए भजन गायकों ने अपने भजन प्रस्तुत कर लोगों को झूमने पर मजबूर कर दिया। भजन गायकों ने एक से बढ़कर एक भजनों की प्रस्तुति देकर माहौल को भक्तिमय बना दिया, जिस पर भक्तगण झूमने लगे। जागरण से पूरा क्षेत्र भक्तिमय हो गया। देर रात तक भक्तों ने भजनों की गंगा में गोते लगाए। कितनी सी बात है, महारानी के नाम की जय जयकार करें। सिर्फ एक ही जयकारे से महारानी खुश हो जाएगी। ना जाने किसकी वाणी में वो पवित्रता हो कि महारानी दौड़ी चली। दयालु है ये भगवती के पुतले ही करीब होके दोनों हाथ उठा के ये बात नवरात्रा के अवसर पर नवमी को अंबे माता मंदिर में महाआरती के पश्चात प्रसाद का वितरण किया गया। पर नवमी को अंबे माता मंदिर में महाआरती के पश्चात माता के भोग में हलवा पूरी का भोग लगाकर कन्याओं का पूजन किया गया। तत्पश्चात भोजन कराया गया और प्रसाद वितरण किया गया। उड़िया दे देखो बेटा। ले जा बेटा बेटा बैठो बैठो। मेरी वाइफ बच्चे हैं, माधुरी वेट क्यों कर रहे हो यार? से जो गहरा जन्म महोत्सव हमारे इस क्षेत्र के अंदर 20 सालों से हम ये कार्यक्रम करते हुए आ रहे हैं। इस कार्यक्रम का महत्व है कि श्री राम जन्मभूमि में रामनवमी के दिन कन्याओं का पूजन करना और कन्याओं का सम्मान करना, जिससे हमारे देश की संस्कृति पनपती रहे, संस्कृति चालू रहे। और इस संस्कृति को हम सभ्यता को आगे चालू रखने के लिए 20 साल से हम ये कार्यक्रम कर रहे हैं। यहाँ पे बहुत सारी कन्याओं का करते हैं और हर साल 2 या 3 साल में हम एक मंदिर बदलते हैं। जो हमारे क्षेत्र में 3-4 मंदिर है। पहले दुर्गा माता के मंदिर पे करते थे, हनुमान मंदिर, मालियन मंदिर में करते। अब के हमने यहाँ किया है कार्यक्रम। इस कार्यक्रम के अंदर सभी क्षेत्र के श्रद्धालु मतलब बहुत उत्साह से भाग लेते हैं और काफ़ी भारी संख्या में लोग बाग आते हैं। अभी भी देखो काफ़ी महिलाएं वगैरह ये आने वाली है थोड़ी देर में, और हमारे को सम्मान्य अतिथि आने वाले हैं। ये पूरे कार्यक्रम में सभी के सहयोग से, जन सहयोग से ये कार्यक्रम होता है और इस कार्यक्रम को हम बड़ी धूमधाम से बनाते हैं। कन्याओं का भोजन कराएगा। अब के थोड़ी सी कन्याओं की कमी है, इस कारण करीब 101 कन्याओं का करा, नहीं तो हमारे यहाँ एकदम 500-600 कन्याएं, 500-600 हो सकती है और अभी भी ज़्यादा हो सकती है क्षेत्र के अंदर। ये माली मोहल्ला कृष्णगंज का नांदेश्वर महादेव मंदिर है, गौरव पथ 251 का आपके लक्ष्य था, तो मेरे हिसाब से हो जाएगा। और कन्याएं भी आ रही है। और इसमें अतिथि हमारे धर्मेंद्र जी गहलोत जो पूर्व मेयर है, गजेंद्र जी रावता जो डिप्टी कमिश्नर रहे हुए नगर निगम में, और नीरज जी जैन जो डिप्टी मेयर अभी है वर्तमान में।
ये सारे लोग आ रहे हैं। इसके अंदर पूर्व पार्षद है धर्मेंद्र शर्मा और हमारी जो पूरी टीम इसके अंदर लगी हुई है, उसमें विशेष सहयोग हमारे पृथ्वीराज जी साकला है, रमेश चौहान है, ओम प्रकाश शर्मा है, मनोज डारीवाल है और आपके नाम गोपाल यादव है, ऐसे कर और रामदयाल, ऐसे करके सारी टीम इसमें जुटी हुई है। अभी क्षेत्र में कुछ लोगों को लेने गई हुई है और सारे लोगों को यहाँ भारी संख्या में श्रद्धालु पहुँचने वाला है। गोविंद यादव। अजमेर सिविल लाइन थाना क्षेत्र में एटीएम से 45,000 रुपए की धोखाधड़ी का मामला दर्ज, पुलिस कर रही है जांच। एटीएम से 45,000 की ठगी का मामला सिविल लाइन थाना पुलिस ने दर्ज किया। थाना पुलिस के मुताबिक परिवादी ने पुलिस को जानकारी दी कि उसने अपने किसी परिचित को एटीएम सौंपकर 15,000 रुपये निकालने के लिए कहा। पहली, दूसरी, तीसरी बार में भी उसके द्वारा रकम नहीं निकाली गई तो लेकिन कुछ देर बाद ही परिवादी को जरिए मोबाइल सूचना मिली कि खाते से 3 बार में 45,000 की नकदी निकाली गई। परिवादी ने की शिकायत पर पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी। कल दिनांक 9/4/22 को परिवादी श्री गोविंद शर्मा निवासी पुरानी मंडी अजमेर ने उपस्थित थाना होकर के थाना जाकर एक लिखित रिपोर्ट पेश की थी कि दिनांक 6/4/22 को परिवादी ने अपने मित्र अजय वर्मा को बीओबी एटीएम जवाहर रंगमंच के पास पैसे निकालने के लिए एटीएम लेकर भेजा था, जिसने 3 बार पैसे निकालने का प्रयास किया लेकिन एरर आने की वजह से पैसे नहीं निकले और एरर बताया। जिस पर परिवादी ने बैंक में जाकर के शिकायत की। बैंक से कोई संतोषजनक जवाब नहीं मिलने पर थाने पर रिपोर्ट दर्ज कराई कि उसी दिन 6/4/22 को परिवादी के एटीएम से 3 बार में 15,000 रुपये करके निकल गए, जिसकी कोई जानकारी नहीं है, जिस पर रिपोर्ट दर्ज कर आनंद श्रृंगार किया जा रहा है। कितने के टोटल पैसे? रकम 15,000 रुपये 3 बार ट्रांजेक्शन। 45,000 निकल गए। सर कहाँ है, कौन से ये बीओबी जवान है। किन धाराओं में मुकदमा दर्ज है सर? किन धाराओं में मुकदमा दर्ज हुआ है? नहीं, आरोप अभी ये अनुसंधान पे है, इससे इस पर आरोप होता है। 420 में दर्ज। आपका परिचय? शाम सिंह ये है। त्योहारों और विभिन्न समुदायों द्वारा निकाले जाने वाले जुलूस की तैयारी के मद्देनजर पुलिस अधीक्षक के निर्देशानुसार ड्रोन कैमरा के माध्यम से निगरानी रखी जाएगी। त्योहारों और विभिन्न समुदायों द्वारा निकाले जाने वाले जुलूस की तैयारियों के मद्देनजर जिला पुलिस अधीक्षक के निर्देशानुसार विभिन्न थाना क्षेत्रों में सुरक्षा की दृष्टि से ड्रोन कैमरा के माध्यम से निगरानी रखी जा रही है, ताकि जुलूस के दौरान किसी प्रकार की अप्रिय घटना घटित न हो। जानकारी देते हुए दरगाह थाना प्रभारी दलबीर सिंह फौजदार ने बताया कि उच्च अधिकारियों के निर्देशानुसार जुलूस मार्ग का निरीक्षण किया गया और ड्रोन कैमरा के माध्यम से जुलूस मार्ग क्षेत्र का निरीक्षण किया गया। अधिकारियों से कलेक्टर साहब द्वारा सुबह एक दौरा किया था, जिसमें हाई राइज बिल्डिंग्स का ड्रोन से सर्वे कराना, किसी तरह की कोई बाधा अगर आती है, कल को जो जुलूस कल होने वाला है, बड़ा जुलूस है, और जो लॉ एंड ऑर्डर की जो सिचुएशन है उसको असेस करते हुए ड्रोन से सर्वे कराया जा रहा है, ताकि आने वाले जो जुलूस है उसके लिए कोई भी किसी भी तरह की कोई समस्या उत्पन्न ना हो, बिल्कुल शांतिपूर्वक जुलूस संपन्न हो। कहाँ पे सर्वे कराया गया? ये थाना वाइज हुआ है, पहले कोतवाली हुआ था, अभी दरगाह हो रहा है, फिर गंज इलाके में भी होगा। जो जो जुलूस का मार्ग है पूरे जुलूस का ड्रोन से सर्वे हो रहा है, ताकि जो ड्रोन का जो अपना जुलूस का जो एरिया है उसको पूरी तरह से एक बार सर्च कर लिया जाए, किसी तरह की कोई अवांछित गतिविधि ना हो। राहगीरों के हाथ से मोबाइल फोन छीनकर लपका गिरोह को किया पुलिस ने गिरफ्तार। पलक झपकते ही राहगीरों के हाथ से महंगे मोबाइल छीनकर फरार होने वाले 4 लपकों को गिरफ्तार करने में अजमेर पुलिस को कामयाबी हाथ लगी। शहर के 2 अलग अलग थानों में हुई अलग अलग वारदातों की तफ्तीश में जुटी पुलिस को मुखबिर और अपने सूत्रों से मिली जानकारी के आधार पर लुटेरों को गिरफ्तार करने में सफलता मिली। 3/22 को परिवादी श्री राहुल सैनी, जो नर्सिंग सेकेंड ईयर का स्टूडेंट है, वो अपने कॉलेज से शास्त्री नगर चुनी चौकी
आया, चुंगी चौकी से पैदल पैदल अपने कमरे के लिए जा रहा था, तो सामने से एक मोटरसाइकिल रॉयल एनफील्ड आई जिस पर 3 लड़के सवार थे, जो यू टर्न लेकर के उसके पीछे से आई और उसके हाथ में जो मोबाइल था, परिवादी मोबाइल चला रहा था, उसको झपटा मार के लूटना चाहा। परिवादी ने मोबाइल को पकड़ा तो धक्का दे करके मोबाइल छीन करके लूट करके भाग गए, जिसकी रिपोर्ट पर थाना आजा पर मुकदमा दर्ज किया था। दौरान अनुसंधान कल इतला मिली मुखबिर कि पूछ की कोठी के पास एक इनफील्ड मोटरसाइकिल पर 2 लड़के बैठे हैं, जिनके पास चोरी के मोबाइल हैं, जो मोबाइल बेचने की फिराक में है, जिस पर मैं जाब्ता के मौके पर पहुंचकर उक्त दोनों लड़कों को दस्तयाब करके लाए, जिन्होंने दौरान पूछताछ बताया अपना नाम सौरभ तारपरिया निवासी जादूगर व हर्षित खरे निवासी खानपुरा बताया। इनके साथ में वक्त घटना एक लड़का सोहेल खान और था, जो भी फरार है, दोनों को गिरफ्तार कर लिया है। अनुसंधान जारी है। लूट की वारदात में लूटा गया मोबाइल व एक अन्य मोबाइल बरामद हुआ, जो जरिए जब्ती के जब्त कर दिया है। पेश करेंगे सर आज इनको न्यायालय पेश किया जाएगा। महात्मा ज्योतिबा फुले की 195वीं जयंती के अवसर पर 10 अप्रैल को रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया। अप्रैल को महात्मा ज्योतिबा फुले की 195वीं जयंती महात्मा ज्योतिबा फुले संस्थान की ओर से मनाई जाएगी। उसमें एक दिन पूर्व रविवार को संस्था की ओर से 9 अप्रैल पेट्रोल पंप स्थित मालियान पब्लिक स्कूल में रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें माली समाज के सभी वर्ग के लोगों ने बढ़ चढ़कर अपनी भागीदारी दर्ज करवाई और रक्तदान किया। जानकारी देते हुए नगर निगम के पूर्व महापौर और भाजपा नेता धर्मेंद्र गहलोत ने बताया कि रक्तदान महादान की परिकल्पना को ध्यान में रखते हुए महात्मा ज्योतिबा फुले की जयंती के उपलक्ष्य में एक दिन पूर्व समाज की ओर से रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें मुख्य रूप से युवाओं ने बढ़ चढ़कर अपनी भागीदारी दर्ज करवाई और रक्तदान किया। के अवसर पर माली सैनी समाज अजमेर ने 2 दिवसीय कार्यक्रम का आयोजन रखा था, जिसमें आज 10 अप्रैल 2022 को मालियान सैनिक पब्लिक स्कूल में रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया। इसकी पूरी व्यवस्था माली सैनिक संस्थान अजमेर ने संभाली है। पूरा समाज एकजुट होकर आज ये जो रक्तदान कर रहा है, ये महात्मा ज्योतिबा फुले को अपनी ओर से जयंती पर एक बहुत ही महादान कर रहे हैं, जो कि पूरी मानव सेवार्थ काम आने वाला रक्तदान होता है, जो रक्त पूरे हॉस्पिटलों में काम आता है और ज़रूरतमंद की आवश्यकता पूर्ति होती है। ये 6ठा रक्तदान शिविर आज आयोजित किया गया है, जिसमें पूरे समाज ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया है और ये कार्य हमेशा वार्षिक रूप से जयंती के अवसर पर हमेशा होता है और करते रहेंगे। कल भी समाज की वाहन रैली निकलेगी, जो लक्ष्मी गार्डन से आरंभ होकर महात्मा ज्योतिबा फुले संस्थान की ओर से आगामी जो 11 तारीख को महात्मा जी की जयंती आ रही है, जिस प्रकार से उन्होंने अपने संपूर्ण जीवन के अंदर खून और पसीना समाज की सेवा के लिए लगाया, इसी से प्रेरणा लेते हुए संस्थान के द्वारा आज रक्तदान शिविर किया जा रहा है। निश्चित रूप से इस रक्तदान के माध्यम से कई जीवन बचने के प्रयास होंगे। जागृति आए इसके नाते माल्यार्पण का भी वहाँ कार्यक्रम होना है, रैली का भी होना है और सम्मान समारोह भी होना है। और आज उत्साह के साथ युवा रक्तदान समाज के व्यक्तियों के द्वारा किया जा रहा है। मैं इनको बहुत बहुत साधुवाद देता हूँ कि इस सामाजिक कार्य में बढ़ चढ़कर अपना हिस्सा ले रहे हैं। संस्थान का भी बहुत बहुत आभार व्यक्त कि वो इस सुंदर आयोजन को संपादित कर रहे हैं। जी, रक्तदान शिविर 9 नंबर पेट्रोल पंप के पास मालियान स्कूल के अंदर चल रहा है, जो आज शाम को 4 बजे तक चलेगा। अभी तक 15 यूनिट आ चुके हैं और है जी, कब तक चलेगा? शाम को 4 बजे तक। खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज। आपके YouTube न्यूज चैनल को अभी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।